जितिया व्रत कथा, चील और सियारिन। ये कथा जितिया व्रत से जुड़ी सबसे प्रचलित कथाओं में एक है। इस पौराणिक कथा के अनुसार एक पेड़ पर चील और सियारिन रहते थे। दोनों की आपस में खूब बनती थी। चील और सियारिन एक दूसरे के लिए खाने का एक हिस्सा जरूर रखते थे। एक दिन गांव की महिलाएं जितिया व्रत की तैयारी कर रही थी। महिलाओं को देख चील के मन में भी इस व्रत को करने की उच्च हुई। उसने जाकर सियारिन को सारी बात बताई। इसके बाद चील और सियारिन दोनों ने जितिया व्रत रखने का तय किया। अगले दिन दोनों ने व्रत रखा, लेकिन सियारिन को भूख और प्यास लगने लगी और वह भूख से व्याकुल होकर इधर उधर घूमने लगी। जिस दिन जितिया का व्रत था, उसी दिन गांव में किसी व्यक्ति की मृत्यु हो गई। ये देख सियारिन के मुंह में पानी आ गया। सियारिन ने अधजले शव को खाकर अपनी भूख को शांत की। वह भूल गई उसने तो जितिया का व्रत रखा हुआ है। लेकिन चील ने पूरी श्रद्धा, निष्ठा और मन से जितिया का व्रत और इसके बाद पारण किया। चील और सियारिन ने अगले जन्म में सगी बहन बनकर एक राजा के घर में जन्म लिया। चील बड़ी बहन बनी और सियारिन छोटी बहन। दोनों का विवाह हो गया। चील ने 7 संतानों को जन्म दिया। वहीं सियारिन के जो भी बच्चे होते थे वो जन्म लेते ही मर जाते। इस तरह से सियारिन को अपने बहन से ईर्ष्या होने लगी और वह भीतर ही भीतर उससे जलने लगी। उसने चील के सभी संतानों से मार दिया और 7 बेटों के सिर कटवाकर चील के घर भिजवा दिया। ये देखकर भगवान जीउतवाहन ने मिट्टी से 7 संतानों के सिर बनाए और सभी के सिरों को उसके धड़ से जोड़कर उस पर अमृत छिड़कर उन्हें जीवित कर दिया। और जो कटे हुए सिर सियारिन ने चील को भिजवाए थे, वो सब जीउतवाहन की कृपा से फल में बदल गए। जब सियारिन को बहन के रोने की आवाज नहीं सुनाई दी और कोई अशुभ समाचार नहीं मिला, तो वह व्याकुल हो गई और सारा माजरा जानने के लिए बहन के पास पहुंच गई। सियारिन ने खुद ही सारी बातें चील को बता दी। तब चील ने उसे पिछले जन्म से जुड़ी सारी बात बताई और यह सब सुनकर सियारिन को अपनी गलती का पश्चाताप हुआ। इसके बाद चील सियारिन को उसी पेड़ के पास ले गई और भगवान जीउतवाहन की कृपा से उसे सारी बात याद आ गई। इससे सियारिन इतनी दुखी हुई कि उसकी मौत उसी पेड़ के पास हो गई। सियारिन का अंतिम संस्कार उसी पेड़ के पास करा दिया गया। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।